हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल एंड वेलकम बैक टू माय न्यू ब्लॉग। सो गाइस, आज जा रहा हूँ मैं NS 200 में, अपने पल्सर NS 200 में। फ्रंट सॉकर है जो वो रिपेयर करवाने का। एक साइड का सॉकर लीकेज है और सस्पेंसिंग थोड़ी प्रॉब्लम करने लगी, तो ये खड़ी अपनी बाइक और अभी चलते हैं फटाफट मैकेनिक के पास, देखते हैं कैसे कैसे रहने वाला जो अब भाई। यहाँ पे NS खड़ी है 200 और 200 NS में सॉकर का काम होने वाला है। वही फ्रंट भाई न्यू जीनियन सेल है सॉकर की। फ्रंट वाला सॉकर में NS में होने वाला है आज काम। ठीक है, तो भाई ओरिजिनल सॉकर सेल 100 पैसे नहीं मिल रहे थे, तो वो बजाज की एजेंसी से लेके आए और हमेशा की तरह भूरा भाई ही इसका काम करेंगे। तो अभी आगे आपको वीडियो में पता चल जाएगा, स्टेप बाय स्टेप गाइड करने वाला हूँ मैं आपको। भाई अभी हैंडल खुल चुका है, हल्के बोल्ट भी खुल चुके हैं। सॉकर निकालने का प्रोसेस है। एक्सल ओपन है, हो रहा है एक्सल ओपन। यहाँ पे कुछ इस टाइप से है। ठीक है, बाकी अभी आपको बाद में दिखाता हूँ सॉकर निकालने के बाद। तो काफ़ी टाइम पहले मैंने सॉकर में ऑयल डलवाया था, थोड़ा थोड़ा सा, मतलब 20-20 ml। एक सॉकर में थोड़ा मेरे हिसाब से कम ऑयल हो गया था, इसकी वजह से एक ब्रेक साइड वाला सॉकर जो है वो लीकेज होने लग गया था। तो वो काफ़ी प्रॉब्लम कर रहा था, इसकी वजह से मैंने कहा ना दोनों ही सॉकर रिपेयर करवा दिया जाएगा इस। ठीक है, बाकी आपको वीडियो में पता लग जाएगा कि कैसे होता है ये काम और क्या सीन है इसका। भाई अभी ले लिया, यहाँ पे देख रहे हो रॉयल एनफील्ड का स्टेंटियल फ्रॉग ऑयल 200 ml पर सॉकर में 200 ml डालेगा NS 200 में। ठीक है, तो आप बजाज का भी ले सकते हो, ये भी बेस्ट है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। अगर ये मिल जाए तो ठीक है, और वरना आप बजाज का डाल लो, कोई इशू नहीं है। तो अभी चलते हैं फटाफट डलवाते हैं और देखते हैं कैसे में। भाई सॉकर एकदम साफ हो गया है और अब सील डालने की बारी है इसमें, ये वाली।
ये लोगो मुझे भी चाहिए यार। ये लोगो मुझे भी चाहिए। मुझे भी चाहिए। अभी चलते दोनों कपड़े डालते हैं। 4-5 अपना लगेगा। 30-32 की चाबी, 30-32 की चाबी उठा ले। ओए यार सुबह आए हो। कोई नहीं देखता। हाँ वो टाइम लग जाएगा उस पर ही। महाराज कह रहा था सुबह आ जाना। मुझे ऑफिस निकलना होता है यार। इतने टाइम आया कोई बात नहीं करते हैं। ऑफिस से आने में महाराज सुबह आ जाएगा। भाई लगभग सारा काम हो चुका है छोकरों का और अभी फिक्स करने की बारी है। यहाँ 100 रुपये दी।
सो गाइस अभी फाइनली इसका काम हो चुका है, ठीक है। सॉकरों का एकदम मटकाड़ वगैरह लगे, बस टायर रह गया पिछला, मतलब फ्रंट वाला टायर रह गया लगाना, बाकी ओके रिपोर्ट है, देख सकते हो आप। बाकी अभी सस्पेंशन टेस्ट करके देखेंगे अभी क्या लुक आ रही है। ये हो गया एकदम काम प्रॉपर हो गया फिक्स। अब देखते हैं क्या चल जाएगा कि सस्पेंशन वर्किंग में किस टाइप से रहते हैं। दवाई एक बारी ठीक है।